अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। गाड़ी है 2004 मॉडल सुजुकी बलिनो और ये गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही थी, तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा अगर बलिनो स्टार्ट नहीं हो रही है तो सबसे पहले आप लोगों ने क्या चेक करना है। आसान तरीका है बलिनो का। काम करने से अक्सर लोग घबराते हैं, डरते हैं इस गाड़ी से, लेकिन इसमें कोई इतनी बड़ी साइंस नहीं है। उल्टा ये बल्कि ज़्यादा आसान काम है क्योंकि ये पुराना मॉडल है। तो वैसे तो नए मॉडल का भी आसान ही होता है, पुराने का भी आसान ही होता है, समझ आने की बात है। तो मैं आपको बताता हूँ सबसे पहले आप लोगों ने क्या चेक करना है। तो बाहर लेके जाता हूँ पहले। इसमें वीडियो में आपको बताऊँगा कंप्यूटर में अर्थ करंट कहाँ पे आता है और आप कैसे चेक कर सकते हैं किसी भी गाड़ी का। सबसे पहले आपने कोयलों में देखना है पॉजिटिव करंट आ रहा है कि नहीं आ रहा है। इसमें ये ब्लैक में वाइट वायर है नुक्कर वाली, ये इसकी चाबी स्विच की है, तो चाबी स्विच आ रहा है 12 वोल्ट, ठीक है। तो इसी तरह इधर भी ये ब्लैक में वाइट वायर है चाबी स्विच वाली। तो यानी कि कहने का मकसद है इसमें एक चाबी स्विच आएगा, एक अर्थ आएगा और एक पल्स आएगा। इसी तरह इसमें भी केम सेंसर में भी एक चाबी स्विच, एक अर्थ और एक कंप्यूटर पे जाएगी। तो ये हो गया। इंजेक्टरों में भी आप लोगों ने चेक करना है, एक में मेन करंट आ रहा है और एक में पल्स आएगा। चारों इंजेक्टरों में मेन करंट आना चाहिए चाबी स्विच का, जिसको इग्निशन स्विच भी बोलते हैं। तो अभी मैं आपको अंदर से दिखाता हूँ इसका कंप्यूटर की आप वायरिंग कैसे चेक कर सकते हैं। तो इस गाड़ी की चेक लाइट किसी ने बंद की हुई थी। चेक लाइट की तार भी मैं आपको बताता हूँ कौन से कलर की होती है। ये चेक लाइट की वायर इसकी होती है पर्पल कलर की, मेन ग्रिप के अंदर, ठीक है। तो बाकी ये इसका कंप्यूटर खोला है मैंने। इसमें जो 3 वायर होती हैं, एक चाबी स्विच की होती है और 2 डायरेक्ट मेन वायर होती हैं। इसमें मेन करंट नहीं आ रहा था, तो ये पिंक के रेड के अंदर ब्लैक वायर है, ये इसकी डायरेक्ट 2 मेन करंट हैं। ये कंप्यूटर के ऊपर लिखा भी होता है, अगर आप ध्यान से देखें। रुको मैं फ्लैश लाइट ऑन करता हूँ। ये आपको नज़र आ रहा होगा, इसमें लिखा हुआ है B1 प्लस और बिल्कुल इसके पीछे लिखा हुआ है B2 प्लस, ठीक है। और फिर इसके पीछे लिखा हुआ है BB। ये जो BB है ना, ये चाबी स्विच है, इग्निशन करंट। और जो B प्लस प्लस B1 और प्लस B2 ये दोनों डायरेक्ट करंट हैं, ठीक है। और E2 अर्थ है, E1 ये भी अर्थ है, ठीक है। तो ये 4 तारें आपने क्लियर करनी है और इसमें चेक करना है आपने कि ये चेक करने की ज़रूरत नहीं है, वैसे ये इन्होंने काटी हुई है। वैसे ये वायर होती है उसकी जो इंजन इस पे मीटर पे चेक लाइट शो होती है, ये उसकी वायर है। अब ये लाइट ब्लिंक कर रही थी, लाइट ब्लिंक कर रही हो तो उसका मतलब होता है कि गाड़ी के इमोबिलाइज़र का मसला है। लगाओ बैटरी लगाओ। तो माशाल्लाह हमारी गाड़ी यहाँ पे बिल्कुल फिट हो चुकी थी। मसला वही है जो मैंने बताया। ये जो मैंने येलो वायर लगाई है ना, ये डायरेक्ट करंट की है, बैटरी से डायरेक्ट लगाई है, तो गाड़ी हमारी स्टार्ट हो गई है। कंप्यूटर जो है वो मेन करंट नहीं ले रहा था, जो मैंने आपको पहले बताया है कि B1 प्लस और B2 प्लस इनमें डायरेक्ट करंट कंप्यूटर में नहीं आ रहा था, जिसकी वजह से हमारी मोबिलाइज़र वाली लाइट ब्लिंक कर रही थी। तो कोई इतनी बड़ी साइंस नहीं है। बलिनो से लोग ऐसे ही डरते हैं, बलिनो और लियाना से। तो लियाना के रिलेटेड भी हमारे चैनल पे काफ़ी सारी वीडियोज़ हैं और इसके बलिनो के मुतालिक भी अभी तो फर्स्ट वीडियो बनाई है, लेकिन इंशाल्लाह मज़ीद कोई इस तरह के आएंगे तो हम बनाएंगे वीडियो। बाकी चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर करें दोस्तों के साथ। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें और कोई चीज़ समझ में नहीं आती तो कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं। तो चलें ठीक है, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़, दुआओं में याद रखें।